स्वामी जी देखिए, आपको तो सर्दी लगती नहीं है, प्रणाम। आप तो इसी चादर के सहारे सर्दी वो गुजार काढ़ा देंगे। जो भूल से गए थे लोग, उसकी दोबारा याद दिला दे रहे हैं। तो ये काढ़ा जिसमें गिलोय है, जिसमें तुलसी, काली मिर्च, लौंग, दालचीनी और हल्दी, अदरक। और ये अदरक तो और हल्दी, ये तो जिनको कफ कोल्ड रहता है, बहुत फेफड़े कंप्रोमाइज रहते हैं, ये हल्दी और अदरक ऐसे कद्दूकस करके ना दूध में, और थोड़ा सा इसके अंदर ये डाल देते हैं सुंठी सूखी हुई या अश्वगंधा और थोड़ा शतावर, और अश्वगंधा, शतावर, सफ़ेद मूसली, कोंच बीज, ये बहुत ही ज़बरदस्त होते हैं इम्यूनिटी के लिए। और जो इसको पी लेगा ना, ओहो, ये वैसे एक में ही सब कुछ है इम्यूनोग्रिट में, इसको पी लिया, अश्वगंधा, शतावर आदि, ये जब पीते हैं, और इसमें मीठे के तौर पर चीनी मत मिलाना, इसमें मीठे के तौर पर मिलाना खांड, शक्कर, मधुरम या हनी भी मिला सकते हैं, या खजूर, मुनक्का, अंजीर, बड़े अच्छे होते हैं। अब देखो, ये तो इम्यूनिटी मिल्क तैयार हो गया है, ज़बरदस्त इम्यूनिटी बूस्टर, एंटी एजिंग, लॉन्गेविटी के लिए। और ये काढ़ा तैयार हो गया है। ऐसे जो पिएंगे उनकी सुपर इम्यूनिटी रहेगी।